एक बाग में लाल रंग की एक बिल्ली और उसके दो बच्चे रहते थे। संतरे का बाग था जिसमें बहुत सारे संतरे लगे हुए थे। बिल्ली प्रतिदिन बाग से संतरे तोड़कर बाजार ले जाती और बेचकर आती। इसी से उसका और बच्चों का गुजारा होता। एक दिन बाग में बहुत सारे शरारती बंदर आ जाते हैं जो बाग के सारे संतरे तोड़कर खा लेते हैं और गिरा देते हैं। यह सब देखकर बिल्ली बहुत परेशान होती है। फिर बिल्ली अपना मोबाइल निकालती है और पुलिस को फोन करती है। पुलिस आती है और सभी शरारती बंदरों को पकड़कर अपने साथ ले जाती है। मेहनती बिल्ली के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।